अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू हेल्दी देसी कुकिंग। आज की वीडियो में हम बनाने जा रहे हैं मटन ग्रेवी। तो इसकी रेसिपी शेयर करने से पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब बटन के साथ का जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर लें ताकि आप आने वाली हर वीडियो से बाखबर रहें। तो चलते हैं इसकी रेसिपी की तरफ। तो इसके लिए हमें चाहिए किलो मटन, आधी प्याली दही, 2 बड़े प्याज हमने काटे हैं, 4 टमाटर हमने छोटे छोटे बारीक काट लिए हैं इस शेप में, 4 चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट, पिसा हुआ गरम मसाला और साबित गरम मसाला, और इसके साथ हमें चाहिए होंगे हल्दी, लाल मिर्च। हमने प्रेशर कुकर में 3 चम्मच तेल लेंगे। तेल गरम होने पे हमने प्याज डाल दिए। अब प्याज को हम फ्राई करेंगे। लाइट ब्राउन हो चुका है प्याज। अब इसमें हम डाल रहे हैं लहसुन अदरक का पेस्ट और इसको भी करेंगे फ्राई। लहसुन अदरक भी थोड़ा सा फ्राई हो चुका है, तो अब हम इसमें डाल दें गोश्त ताकि ये भी भुन जाए और इसकी स्मेल ख़त्म हो जाए। गोश्त को 6-7 मिनट भूना है। अब इसमें हम दही डाल रहे हैं और फिर हम डालेंगे टमाटर। अब साबित गरम मसाला डाल रहे हैं। अब हम डालेंगे तमाम मसाले। लाल मिर्च डाली 1 चम्मच, हल्दी आधी चम्मच, सूखा धनिया आधी चम्मच, नमक डाल रहे हैं 1 चम्मच। अब इसमें हम पानी डालेंगे 3 गिलास और फिर इसको ढक देंगे। ये 15 मिनट के लिए हमने रखा था। अभी तैयार हो चुका है सालन। अब आपको डिश आउट करके दिखाते हैं। मटन ग्रेवी तैयार है। मैंने ट्राई आउट किया, बहुत मज़े का बना है। उम्मीद है आपको आज की रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आने पे वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। ये रेसिपी ट्राई आउट करके अपने ख़यालात का इज़हार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।